नमस्कार, मैं नीलम पारिक बीकानेर से आज अपनी कुछ कविताएं लेकर मैं हिंदी और राजस्थानी दोनों भाषाओं में कविताएं और लोक कथाएं लिखती हूँ और मैंने कुछ गीत भी लिखे हैं। आज मैं अपनी कुछ कविताएं आपके सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ। मेरी सबसे पहली कविता है जो कि एक प्रश्न के रूप में है। कविता है, माँ तू तो कहती थी बेटियां तो होती है चिड़िया। माँ तू तो कहती थी बेटियां तो होती है चिड़िया, उड़ जाती है एक दिन। पर माँ चिड़िया तो उड़ती है खुले आकाश में। पर माँ चिड़िया तो उड़ती है खुले आकाश में, मैं चिड़िया हूँ तो कहाँ है मेरा आकाश। अगली कविता, कितनी बातें कितनी बार कहना चाहे तुमसे, लेकिन छुपाए रही दिल ही दिल में। कभी लाज कभी डर तो कभी कोई मजबूरी, रख देती थी अपनी उंगली होठों पे मेरे। और मैं कब कह पाई कहाँ कह पाई अपने मन की, कुछ नाजुक एहसास दबे कुचले रह गए। कुछ पीड़ाओं के छटपटाहट के तले कुछ ख्वाहिशें झुलस गई गर्म लुहों सी जरूरतों से। आज जब न वो एहसास रहे, न कोई डर न मजबूरी, फिर भी कभी अंतर मन में आया हल्का सा भूचाल, उन दबी परतों से लाता है निकाल एहसासों के अवशेष। और आज भी नहीं कह पाती तुमसे, और यहाँ वहां बिखेर देती हूँ मैं, कहीं जान न पाओ तुम कि बिखरी बिखरी इबारते नहीं, कि बिखरी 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 इबारते नहीं, ये तो मैं हूँ टुकड़ा टुकड़ा मैं। और अब मेरी अगली एक और छोटी सी कविता, पैर ना पूजो चाहे उसके, पैर न पूजो चाहे उसके बना के देवी, पर उसके तुम पर मत काटो, पर उसके तुम पर मत काटो, बस इतनी सी चाह है उसकी, इस धरती से उस अंबर तक उड़ लेने दो, जी भर उसे भी जी लेने दो, जी लेने दो। और अब मेरी अगली कविता है, तुमने मुझे पाया था मैंने नहीं, मुझे तो था अर्जित करना पल पल, चुकानी थी कीमत तुम्हारे साथ बिताए एक एक पल की। मुझे तो था अर्जित करना पल पल, चुकानी थी कीमत तुम्हारे साथ बिताए एक एक पल की। तुम्हारी होना सौभाग्य था मेरा, लेकिन बरसों अदा करके कीमत तुम्हारी एक एक मुस्कुराहट की, आज भी जैसे चुका रही हूँ किसी ऋण का सिर्फ ब्याज। आज भी जैसे चुका रही हूँ किसी ऋण का सिर्फ ब्याज, अभी भी बकाया है जाने कितनी अशकों की दौलत, अभी भी बकाया है जाने कितनी अशकों की दौलत, तुम पर लुटाना है जाने कितना अभी खुद को, और मिटाना है पाने के लिए तुम्हें शायद एक जन्म भी न होगा पूरा, चुकाते चुकाते तुम्हारा कर्ज। एक जन्म भी न होगा पूरा, चुकाते चुकाते तुम्हारा कर्ज, फिर भी मंजूर है तुम्हारा इतना सा ही साथ हर जन्म में, हर जन्म में। मेरी अगली कविता है, बरसों चलती रही मैं तुम्हारे संग संग, बरसों चलती रही मैं तुम्हारे संग संग, आगे पीछे अहर्निश भूल गई मैं मेरा अस्तित्व, तुम्हारी हाँ में हाँ ना में ना मिलाती, दुनिया को तुम्हारी नजर से देखती बरसों चलती रही मैं। फिर अचानक एक दिन पाया मैंने खुद को नितांत अकेला, फिर अचानक एक दिन पाया मैंने खुद को नितांत अकेला, क्यों नहीं थे तुम साथ मेरे, शायद मैं ही जागी थी अचानक नींद से, और जाना मैंने तुम साथ तो हो लेकिन सिर्फ तन से, मन कहाँ, वो तो उलझा है बुनने में अपने ही सपने, स्वप्न वो सब कुछ है जिसमें नहीं हूं तो बस मैं आभास हुआ, और उस दिन पहली बार आभास हुआ अपने अस्तित्व का जो जुदा है तुमसे, और मेरी आंखों ने शुरू किया बुनना एक सपना, और मेरी आंखों ने शुरू किया बुनना एक सपना जो था मेरा अपना, सिर्फ मेरा अपना। कविता, औरतें मिटा देती हैं अपना अस्तित्व संभालने में रिश्ते, रिश्ते जो नहीं हो सकते कभी भी उसके अपने, रिश्ते जो नहीं हो सकते कभी भी उसके अपने,
फिर भी मंदिर में रखी प्रतिमाओं के जैसे मनाती है, मनुहार से चढ़ाती है अश्रु पुष्प भी। बस बने रहे वो उसके घर मंदिर में, बस बने रहे वो उसके घर मंदिर में, भले ही पाषाण बन। मेरी अगली कविता शरबती। शरबती आंखों में पला ही न था कभी कोई सपना। शरबती की शरबती आंखों में पला ही न था कभी कोई सपना, न पैरों में जमीन का न सर पे आसमां का, न पैरों में जमीन का न सर पे आसमां का। बिन माँ के पली न जान पाई क्या है नेह, बिन माँ के पली न जान पाई क्या है नेह। न सोई किसी गोदी में, न लिपटी किसी आंचल में, ब्याह कर भी कहाँ देखा सुख का पल, ब्याह कर भी कहाँ देखा सुख का पल। लेकिन जब आंचल में अपने पाया अपनी ही छाया को, लेकिन जब आंचल में अपने पाया अपनी ही छाया को, पड़ने लगा आंखों में पहला पहला नाजुक सपना। चल पड़ी है मेहनत से जोड़ने को तिनका तिनका, बनाएगी वो नन्हा सा नीड़, बनाएगी वो नन्हा सा नीड़, पलेगी जिसमें नन्ही सी लाडो, जलाएगी दीप शिक्षा का, नहीं जिएगी शरबती का जीवन, नहीं जिएगी शरबती का जीवन। बस यही सपने ले लगी है लग्न से बदलने को, अपनी आंखों से अपनी आंखों में पलते स्वप्न को सच में। बस यही सपने ले लगी है लग्न से बदलने को, अपनी आंखों में पलते स्वप्न को सच में, स्वप्न को सच में। अब एक थोड़ी सी लंबी है ये कविता, ये 50 साल की औरतें। बहुत से लोगों ने इस तरह की कविताएं लिखी हैं, किसी ने 45 साल की औरतें, किसी ने 40 साल की औरतें। लेकिन मैं ये थोड़ा सा कहना चाहूंगी कि ये कविताएं जब मैंने लिखी, उससे पहले मैंने उन कविताओं को नहीं पढ़ा था। बस एक कविता कुछ इससे मिलती जुलती मेरे पास आई थी, कुछ अलग थी, तो मैंने उसे देखकर उसके एक तरह से समझो कि जवाब में इस कविता को लिखा था। ये 50 साल की औरतें, ये 50 साल की औरतें घर और बाहर दोनों मोर्चों पर जूझती, भूल गई हैं कब से खुद को ही। ये 50 साल की औरतें लोन की किस्त चुकाती उस घर के लिए जो कभी न था न होगा उनका, फिर भी एक एक पैसा बचाती। ये 50 साल की औरतें बेटियों के ब्याह की चिंता लिए दहेज के लिए पैसे जुटाती, बेटियों के ब्याह की चिंता लिए दहेज के लिए पैसे जुटाती, एक भली सी बहू का सपना देखती, खुद को उसके अनुसार ढालने को खुद को तैयार करती। ये 50 साल की औरतें कुछ नाती पोतियों को पार्क में घुमाती शाम को उंगली थामे, कुछ नाती पोतियों को पार्क में घुमाती शाम को उंगली थामे, अपने घुटने का दर्द भूल बच्चों में खुद को रमाती। ये 50 साल की औरतें अपना बीपी शुगर थायराइड अपने ही भीतर लिए कभी दवाओं से दबाती, कभी बिना जिक्र छुपाती, घड़ी की सुई के साथ साथ निरंतर भागती। ये 50 साल की औरतें कभी पूनम एकादशी मनाती, व्रत उपवास भजन कीर्तन में अपने भीतर के दुख को छुपाती, परिवार में मिले अपमान के कड़वे घूंट को शिव जो कंठ में धारण किए, मुख से मीठे बोल से बतियाती, मन में थार लिए मीठे झरने सी स्नेह का अमृत बरसाती। ये 50 साल की औरतें कुछ पल चोरी से चुपके से जीती हुई अपने लिए, कुछ पल चोरी से चुपके से जीती हुई अपने लिए कभी कभी हंस देती, बतिया लेती खुद से ही। ये 50 साल की औरतें कभी कभी आईने में देख उम्र की लकीरें, कभी कभी आईने में देख उम्र की लकीरें, बालों की चांदनी मुस्कुरा लेती हल्के से याद कर कुछ सुनहरे रुपहले पल, याद कर कुछ सुनहरे रुपहले जिए अनजिए पल। ये 50 साल की औरतें, ये 50 साल की औरतें। अगली कविता है ओ स्त्री तुम्हारी आवाज दबा दी गई, ओ स्त्री तुम्हारी आवाज दबा दी गई, कह न सको तुम वो सच
जो नहीं है मंजूर समाज को। कह ना सको तुम वो सच जो नहीं है मंजूर समाज को। तुम्हारी आवाज दबा दी गई, कभी सम्मान तो कभी देकर संस्कार का नाम, कभी सम्मान तो कभी देकर संस्कार का नाम, कभी कोख में ही मिटा दिया तो कभी मधु में लिपटा तारीफ का धीमा जहर देकर, कभी कोख में ही मिटा दिया तो कभी मधु में लिपटा तारीफ का धीमा जहर देकर कर दिया खामोश। लेकिन तुम नहीं हारी, लेकिन तुम नहीं हारी ओ नारी, ढल गए तुम्हारे शब्द कविता में गीतों में, ढल गए तुम्हारे शब्द कविता में गीतों में कहानियों में, और गूंज उठी तुम्हारी आवाज, और गूंज उठी तुम्हारी आवाज समूची कायनात में। मेरी अगली कविता है औरत का मन। औरत का मन कब चाहा तुमने पढ़ना, औरत का मन कब चाहा तुमने पढ़ना अक्षर अक्षर। कहाँ था तुम्हें इतना धैर्य, कहाँ था तुम्हें इतना धैर्य, बस लगाते रहे अनुमान लिफाफे को देखकर, बस लगाते रहे अनुमान लिफाफे को देखकर भीतर की लिखावट का, और बस लगाते रहे अनुमान लिफाफे को देखकर भीतर की लिखावट का। तुम करते रहे और वो होती रही परिभाषित, तुम करते रहे और वो होती रही परिभाषित खामोशी से। और जब कभी चाहा औरत ने खोलना मन की परतों को, और जब कभी चाहा औरत ने खोलना मन की परतों को, खो दिया तुमने रहा सा अधेरे, खो दिया तुमने रहा सा अधेरे, और फिर से कर दिया बंद, और फिर से कर दिया बंद लिफाफा औरत ने मन का। स्त्री, स्त्री नहीं भूलती कुछ भी, स्त्री नहीं भूलती कुछ भी, रोटी बेलते बेलते भी संभाल लेती है वॉशिंग मशीन, रोटी बेलते बेलते भी संभाल लेती है वॉशिंग मशीन, खाना खाते खाते भी याद रहता है सास ससुर को दवा के साथ जूस और दूध देना, बच्चों को पढ़ाते हुए भी ले आती है उतार कर अरगनी से कपड़े, सुनकर बारिश की हल्की झिरमिर, बर्तन मलते मलते बना लेती है अगले दिन की कार्य योजना, बर्तन मलते मलते बना लेती है अगले दिन की कार्य योजना, सोने से पहले कर देती है इंतजाम सुबह की सब्जी का, स्कूल या ऑफिस में काम करते करते भर देती है बिजली पानी मोबाइल के बिल, स्कूल या ऑफिस में काम करते करते भर देती है बिजली पानी मोबाइल के बिल, लौटते हुए जल्दी में भी नहीं भूलती खत्म होने को आया है राशन का सामान। स्त्री नहीं भूलती अपनों के जन्मदिन, स्त्री नहीं भूलती अपनों के जन्मदिन, शादी की वर्षगांठ याद रहता है उसे किसे कब क्या और कैसा देना है उपहार। स्त्री नहीं भूलती अपना मायका, स्त्री नहीं भूलती अपना मायका, वो घर वो बचपन के साथी और खिलौने। स्त्री नहीं भूलती माता पिता भाई बहन को, उनके स्नेह प्यार और दुलार को, याद है उसे हर छोटी छोटी खट्टी मीठी बात, याद है उसे हर छोटी छोटी खट्टी मीठी बात। स्त्री नहीं भूलती वो छोटा सा ताना जो सुना उसने मायके के लिए, स्त्री नहीं भूलती वो छोटा सा ताना जो सुना उसने मायके के लिए, वो हर पल का दिलाया गया एहसास कि नहीं है कुछ भी उसका, न घर न पति न बच्चे। स्त्री नहीं भूलती कुछ भी, स्त्री नहीं भूलती कुछ भी फिर भी निभाती है हर रिश्ता, स्त्री नहीं भूलती कुछ भी फिर भी निभाती है हर रिश्ता, बंधी रहती है एक डोर से, डोर जो इतनी कमजोर है कि टूट जाए जरा से खिंचाव से, डोर जो इतनी कमजोर है कि टूट जाए जरा से खिंचाव से। शायद इसीलिए स्त्री झेल लेती है हर खिंचाव अपनी ओर, शायद स्त्री इसीलिए झेल लेती है हर खिंचाव अपनी ओर। भूल कर कड़वे बोल हर अपमान, मुस्कुराहट के अमृत से धकेलती हुई जहर भरती रहती है मिठास हर रिश्ते में, क्योंकि वो जानती है, क्योंकि वो जानती है यार याद रखना है याद रखकर, और क्या याद रखकर भी भूल जाना है, क्योंकि वो जानती है क्या याद रखना है और क्या याद रखकर भी भूल जाना है।
जबकि सच तो यह है कि स्त्री कुछ नहीं भूलते हैं, कुछ भी नहीं। मेरी अगली कविता है, हाँ मैंने लिखा। हाँ मैंने लिखा खुद को, हाँ मैंने लिखा खुद को, लिखा भले ही कतरा कतरा, लिखा भले ही कतरा कतरा, और उसी कतरे में तलाश करने लगे तुम मुझे, और उसी कतरे में तलाश करने लगे तुम मुझे। इतने नादान तो नहीं थे, इतने नादान तो नहीं थे, लेकिन नहीं पढ़ पाए मुझे। मैं तो लिखी थी अक्षर अक्षर समूची कायनात के कोरे कागज पर, मैं तो लिखी थी अक्षर अक्षर समूची कायनात के कोरे कागज पर, सच्चे सतरंगे मोतियों सी। हाँ मैंने खुद को लिखा, लेकिन बिखेर दिया कतरा कतरा खुद को आकाश के आंगन में सितारों के जो। हाँ मैंने खुद को लिखा, लेकिन बिखेर दिया कतरा कतरा खुद को आकाश के आंगन में सितारों के जो। और तुम पढ़ लेना चाहते थे मुझे सिर्फ एक कतरे में, और तुम पढ़ लेना चाहते थे मुझे सिर्फ एक कतरे में, इसीलिए नहीं पढ़ पाए मुझे। पढ़ पाओगे भी नहीं, कभी भी, कहीं भी, कैसे भी। अगली कविता है, बरसों से जो जोड़े हुए हैं तुम्हें और मुझे, बरसों से जो जोड़े हुए हैं तुम्हें और मुझे, वे हैं हमारी प्राथमिकताएं, वे हैं हमारी प्राथमिकताएं। मेरी तुम हो और तुम्हारी मैं, मेरी तुम हो और तुम्हारी मैं, फर्क सिर्फ इतना है, फर्क सिर्फ इतना है कि तुम मेरी पहली और मैं हूं तुम्हारी आखिरी प्राथमिकता। मेरी अगली कविता है, जियो जिंदगी। आईने में निहारती अपना रूप, आईने में निहारती अपना रूप, अपने आप पर ही होती मुक्त, मन ही मन संजोती सपने सुनहरे भविष्य के। आज ही तो कहा था किसी ने, भोले से कानों में बड़ी फुर्सत से बनाया है तुम्हें, और तब से रक्तिम है कपोल उसके, और तब से रक्तिम है कपोल उसके। लाज से कौन देगा इतना प्यार उसे, क्यों न सौंप दूं अपना मन अपना तन। क्या हुआ पूछा आईने ने, क्या हुआ पूछा आईने ने, आईने ने कहां गया वो नूर, वो हुस्न का गुरूर। तोड़ दिया शीशे सा मन, तोड़ दिया शीशे सा मन उसने, सौंप दिया था जिसे तन मन, मानकर उसी की अमानत, सौंप दिया था जिसे तन मन, मानकर उसी की अमानत। कहाँ था वहां प्यार, बस था जिस्म से सरोकार, बस था जिस्म से सरोकार। उसने तो बसा भी ली अपनी दुनिया, उसने तो बसा भी ली अपनी दुनिया, अपना संसार अपना सपनों का घर। और तुम पूछता है आईना, कहाँ है तुम्हारे सपने, वो तुम्हारा नेह नीड़ बिखर गया ना तिनका तिनका। उठो तुम भी, उठो तुम भी, अंत नहीं होता यूं जीवन का, उठो तुम भी, अंत नहीं होता यूं जीवन का, जीना ही होगा, अमृत हो या मिले हलाहल पीना ही होगा। उठो तुम भी, अंत नहीं होता यूं जीवन का, जीना ही होगा, अमृत हो या मिले हलाहल पीना ही होगा। हे सखी तुम नहीं हो सिर्फ देह, हे सखी तुम नहीं हो सिर्फ देह, निकलो तो इस सीमा से, जगाओ आत्मशक्ति, जियो जिंदगी, जियो जिंदगी अपने ही दम पर, अपने जिजीविषा के संबल पर। हक है तुम्हें फिर से जुड़ने का, यूं टूटना अंत नहीं है, यूं टूटना अंत नहीं है इस जीवन का, यूं टूटना अंत नहीं है इस जीवन का। धन्यवाद।